Good morning to all of you. So let we continue our chapter 12. We were doing exercise 12.3, that is area related to circles. The chapter is there, and where we are talking about different types of areas of different parts of the circle, like segment, sector, triangle inside the circle, right? And also we are talking about the length of the arc, right? Where we are using the angle which the arc is making at the center of the circle. So we have done two exercises, and now we are doing the exercise where we are doing the applications of all these formulae. Different figures are given to us, and some of the part of the figure is shaded, and we are said that we have to find out the area of the shaded region, right? So we have done 6 questions of the exercise. Yes, 6 yep, questions ma'am. Are completed, and now we are on 7th question of exercise 12.3. In this exercise, in this question, you are given a square of side 14 centimeter with the centers A, B, C, and D. 4 circles are drawn. They are saying there is a square. Side of the square is 14 centimeter, and with this as the center, ये आपने quadrants बना दिए. That means अगर ये सारे touch हो रहे हैं और equal हैं, that means what is the radius of the circle? क्वाड्रेंट्स नहीं, दे आर सेइंग हमने सर्कल्स बना दिए. व्हाट विल बी द रेडियस ऑफ दिस दीज सर्कल्स? 7. यस, बिकॉज़ 14 सेंटीमीटर इज दिस, एंड वी हैव टू फाइंड आउट द एरिया ऑफ द शेडेड रीजन, एंड द शेडेड पार्ट हियर इज दिस वन. ठीक है, तो इसमें आपको ये जो एक्स्ट्रा बाहर वाले सर्कल्स है ना, दे आर जस्ट टू कंफ्यूज यू, राइट? अदरवाइज आपकी ये फिगर सिर्फ इतनी सी है, क्योंकि ये वाले इसका तो शेडेड और अनशेडेड में कोई रोल ही नहीं है. सो योर क्वेश्चन इज ओनली दिस मच, राइट? क्या करेंगे क्वेश्चन में? स्क्वायर के एरिया में से जो चारों क्वाड्रेंट्स के एरिया है उनके सम को माइनस कर देंगे. एग्जैक्टली, और 4 क्वाड्रेंट्स क्योंकि सेम है, so four quadrants draw कर देंगे, right? So आपके पास जो area of shaded region आ जाएगा, that will be side square minus 4 times area of quadrant, and quadrant is 1/4 pi r square, and here the radius is square 7, right? Yes, pi 7. R square. So इसमें आप values put करेंगे and you will get the answer. बता दो जल्दी से answer. 42. Okay. Others, please hurry up. 142 आ गया. हाँ जी, 42 square. बिल्कुल ठीक है. 42 will be the answer. ठीक है. So let me start with the next question. Come on the next question now. Question number 8. 8th question has 2 parts. Here we have to find out the distance around the track also. Okay. You are given that there is a track. जैसे आप लोगों के स्कूल में स्पोर्ट्स में जब ट्रैक्स बनते हैं जिन पे आप लोगों की रेसेस होती हैं, 14 नवंबर पे होती हैं, स्पोर्ट्स डे होता है ना? करवा दें इस बार भी. एनुअल डे होना था. करा दो मैम. घर मैम कुछ नहीं हो रहा इस साल मैम, कोई स्पोर्ट्स इवेंट नहीं हो रहा मैम. हाँ हुआ तो नहीं, तो वैसे भी एनुअल डे होना था. कुछ कुछ क्वेश्चन देख के है, कुछ कुछ क्वेश्चन देख के ऐसा मन सा नहीं हो रहा कि इस बार भी हो जाए, हम भी दौड़े जाए. तो ये क्वेश्चन हमेशा आता है ऐसे टाइम पे. मैम दौड़ने का मन नहीं कर रहा मैम, खेलने का मन करता है मैम. हाँ खेलने का मन कर गया आप लोगों का. ओके, सो दे आर सेइंग देयर इज अ ट्रैक. The given figure depicts a racing track whose left and right ends are semicircles. यहाँ पर जो left side पे और right side पे ये semicircle हैं हमारे, ठीक है? And the distance between the two inner parallel line segments is 60 meter. That means ये है आपका 60 meter, and they are each 106 meter long. और ये जो है 106 meter long total length है जो इसकी, वो 106 है. And we have to find if the track is 10 meter wide. The track है आपका, its width is
10 meter. Now two parts we have to do in the question. First one is we have to find the distance around the track along. We have to find out the distance around the track along its inner edge. जो अंदर वाला part है यहाँ से कितना distance cover हो रहा है that you have to find out. बता दो कितना हो रहा है. एक तो रेक्टेंगल की शेप आ गई है मैम. मैं एक तो रेक्टेंगल का निकाल लेंगे और एक सर्कल एक दो सेमी सर्कल से हमारे सेमी सर्कल का निकाल के इनटू टू कर देंगे. क्या निकालोगे? एरिया. आपको फाइंड आउट करनी है डिस्टेंस लेंथ ऑफ द ट्रैक. लेंथ फाइंड आउट करनी है बेटा. अंदर वाले रेक्टेंगल का कोई काम नहीं है लेंथ में. लेंथ का मतलब है यू आर स्टार्टिंग योर रेस फ्रॉम हियर. यहां से लेकर यहां तक आपने कितना डिस्टेंस कवर कर लिया? 106. टोटल लेंथ आप फाइंड आउट करोगे लेंथ अलोंग द इनर ट्रैक. सो 106 प्लस हाउ मच इज दिस? लेंथ मींस द सर्कमफेरेंस एंड सेमी सर्कल है तो 2 पाई आर पूरे सर्कल की होती है. हाफ ऑफ द सर्कल विल बी पाई आर. एंड नाउ यू आर हियर देन यू विल 106 रेडियस ऑफ द सेमी सर्कल. मैंने लाइन यहाँ पर लगाई है अदरवाइज दिस इज द डिस्टेंस बिटवीन द टू इनर. तो यहाँ से आप ऑटोमेटिकली समझ जाओगे दिस इज ऑल्सो 60. सो द 60 इज द डायमीटर एंड इट्स हाफ विल बी द रेडियस. सो यू हैव 106 प्लस 106 212 प्लस 2 पाई आर. पाई इज 22/7 एंड हियर द रेडियस यू हैव 30 राइट. सो दिस विल बी द टोटल लेंथ ऑफ द इनर पार्ट. और टोटल लेंथ आपकी कितनी आ जाएगी? जल्दी से करो कैलकुलेट. कैलकुलेट करके बताना पीछे से देख के नहीं बताना क्योंकि जितना करोगे उतना ज्यादा कैलकुलेशन पार्ट आपका स्ट्रॉन्ग होता जाएगा. फ्रैक्शन में कर दिया 2804/7 अपॉन 7. यस इट विल कम आउट टू बी 2804 2807 अपॉन 7 मीटर. अरे भाई प्लीज मैम इसको डेसिमल्स में डाल दे. म्यूट कर लो अपने आप को जहां से थोड़ा सा शोर आ रहा है. हां जी डेसिमल्स में बिल्कुल बिल्कुल कर सकते हो. 400.57 कितना? 400.57 400.57 ठीक है मीटर. एंड इन द सेकंड पार्ट वी हैव टू फाइंड आउट द एरिया ऑफ द ट्रैक. एरिया ऑफ द ट्रैक नाउ मींस दिस. ये एरिया अब आप कैसे बताएंगे? मैम अंदर के एरिया में से बाहर टोटल का माइनस वो तो बहुत लंबा हो जाएगा बेटा. अंदर वाला एरिया अंदर वाला एरिया निकालने के लिए भी आपको रेक्टेंगल निकालोगे दो सेमी सर्कल्स निकालोगे ठीक है. बात तो वैसे वही पढ़नी है बट यहाँ पर हम इतना पार्ट इसमें से अलग कर देते हैं. ये जो हमारी शेप है दिस इज रेक्टेंगल ठीक है. ऐसे ही एक रेक्टेंगल आपका यहाँ पर भी बन रहा है एंड यू नो इट्स लेंथ एंड ब्रेड. सो टोटल एरिया फाइंड आउट करने के लिए आप दो तो रेक्टेंगल्स ले लोगे और बाकी आपका जो है वो इनर आउटर माइनस इनर कर देंगे. टू मल्टीप्लाई एरिया ऑफ 1060 और ये आपका सेमी सर्कल का एरिया पाई आर स्क्वायर. दो आपके बन रहे हैं ठीक है. सो टू मल्टीप्लाई पाई कैपिटल आर स्क्वायर माइनस स्मॉल आर स्क्वायर लिख सकते हो. जिसको क्लियर ना हो बीच में पूछ लेना. आई हैव टू फाइंड आउट द टोटल एरिया. मैम ये कैपिटल आर बड़े वाले सेमी सर्कल की रेडियस है. हाँ ये मैंने बाहर वाले के लिए ले लिया है द आउटर वन ये सेमी सर्कल और ये अंदर वाला सेमी सर्कल ठीक है. सो आई हैव यूज्ड टू डिफरेंट. मैम तो ये पहले हमें क्वेश्चन आंसर अपने सॉल्यूशन में लिखना पड़ेगा ना. लेट द रेडियस ऑफ बिल्कुल सेमी सर्कल बी कैपिटल आर. हां बिल्कुल लिखना पड़ेगा ठीक है. आप ना एग्जाम में थोड़ा सा अपना टाइम भी देख के चलोगे
कि आपको टाइम कितना है आपके पास और कितना आपने यूटिलाइज कर सकते हो. अगर आपको नहीं लग रहा कि टाइम नहीं है तो आप यहाँ पे भी मेंशन कर सकते हो दैट दिस इज यहाँ से लेकर ये कैपिटल आर और यहाँ से लेकर यहाँ तक ये आपका स्मॉल आर. ठीक है, आपका सिर्फ सेल्फ एक्सप्लेनेटरी होना चाहिए क्वेश्चन. आप पूरा पूरा लिखने की भी जरूरत नहीं है, मेन फोकस आप कंसर्न इसके कैलकुलेशन पार्ट पे भी करेंगे. ठीक है, और अगर एग्जाम आप जल्दी खत्म कर लेते हैं तो फिर आपने एक एक दो दो लाइन बीच में छोड़ते हुए चलना, स्पेस लेके चलना क्वेश्चंस के बीच में, सो दैट जहां पर भी आप अपना कुछ ऐड करना चाहें वो कर सकें. चलिए, नाउ व्हाट इज द लेंथ ऑफ दिस रेक्टेंगल? 106. 106. व्हाट इज द विड्थ? 10 सेंटीमीटर. 10 मीटर. ये आपके 10 आपका 20 आ जाएगा टोटल. इसका इसका कह रहे हो? नहीं, 2120. थैंक यू. व्हाट इज द वैल्यू ऑफ कैपिटल आर? 40. यस, इट विल बी 40. ये 30 प्लस 10, सो इट विल बी 40 स्क्वायर माइनस स्मॉल आर इज 30. 30 स्क्वायर. यस, 30. यस, नाउ टेल इट्स वैल्यू. इसने इसमें ऐड नहीं करा. अच्छा, वो हाँ, अभी सिर्फ उधर की वैल्यू 2200 एंड दिस इज 2120 एंड द टोटल एरिया 4320 मीटर स्क्वायर. 4320 मीटर स्क्वायर, सो दिस विल बी द टोटल एरिया. ठीक है, इज इट क्लियर टू एवरीवन? यस मैम. कर रही हूँ इरेज. देन वी आर कमिंग ऑन क्वेश्चन नंबर 9. क्वेश्चन नंबर 9, यू आर गिवन अ सर्कल. सर्कल के अंदर एक सर्कल, एक ये सर्कल है एंड you are given this, the shaded parts are ek to ye aapka shaded hai, this is the segment, one is this segment and the third one is this circle. So we have to find out the area of shaded region and you are given AB and CD are the two diameters. Here you are given the diameter, this also CD. Now, AB and CD are the diameters of the circle perpendicular to each other. And OD is the diameter of the smaller circle. OA is 7 centimeter. Find the area of the shaded region. So this is given to you, 7 centimeter. Bade wale circle ki radius 7 hai. Chote wale circle ki radius kitni ho jayegi? 7.2. 3.5, 7 upon 2, because this is also the diameter. Diameter hai toh half will be the radius. Ye aapko 7 radius given hai. So iska diameter 7 and the radius will be 7 upon 2. 3.5, and how will we find it? Yahan se toh aap iska area toh shaded ka nikalne ke liye 5 into 7 square kar denge. Aur ye wale areas kaise nikaloge? 2 into 7 by 2. Semicircle minus triangle. 7 by 2 square. सेमीसर्कल माइनस ट्रायंगल. सेमीसर्कल में से आप ट्रायंगल माइनस करेंगे. चलिए, प्लस एरिया ऑफ सेमीसर्कल इज पाई इनटू 7 स्क्वायर बाय 2, 1 अपॉन 2 पाई आर स्क्वायर माइनस ट्रायंगल का एरिया कैसे निकालूं? हाफ आर स्क्वायर इनटू बेस इनटू हाइट 1 बाय 2 आर स्क्वायर 1 बाय 2 मैम बेस इनटू हाइट से नहीं कर रहे. 1/2 बेस इनटू हाइट करेंगे. 1/2 r² sin थीटा करने के लिए ना
आपके पास दो रेडियाई होने चाहिए जिनके बीच में ट्राइंगल आ रहा हो, ये वाला आप निकाल सकते हो 1/2 आर स्क्वायर साइन थीटा से, क्योंकि इसमें दो रेडियस आ रही है. देन यू मस्ट हैव थीटा, वो आपके पास है ही सही 90 डिग्री, तो वो उसमें आपको फिर पूरा उसके अकॉर्डिंग करना पड़ेगा. 2 × 1/2, क्योंकि 2 times इट इज कमिंग 1/2 आर स्क्वायर साइन 90, ठीक है, 2 times उसका हो जाएगा. या फिर आप अपना 1/2 × बेस × हाइट लगा लें. What will be the base here? 14. This will be the base and this will be the height. So 1/2 × 14 × 7. ठीक है, ये आपका पूरा फॉर्मूला बन गया. इसमें आपने कैलकुलेशन करनी है एंड देन यू हैव टू फाइंड आउट योर आंसर. करो. और किसी का आया? 133/2. मैम हाँ जी, अगर हम इसे एडिट पोर्शन का एरिया ऐसे निकालते कि सेगमेंट का एरिया का फॉर्मूला लगाते तो कर सकते हो, उसे भी निकल आता, उसमें थीटा हमारे 90 ही होना था. हाँ, वही जैसे उसने बताया था 1/2 आर स्क्वायर साइन थीटा, तो उससे हम सर 66.5 आ रहा है. मैंने ही बताया था वो. हाँ, अच्छा आपने ही बताया था. 1/2 आर स्क्वायर साइन थीटा अंश ने भी बोला था ना? यस मैम, मैंने भी बोला था. हाँ चलिए, सो वी कैन डू दैट वे आल्सो. अब हमारे पास बहुत सारे फॉर्मूले हैं जो आपके माइंड में सबसे पहले आएगा एग्जाम में और बिल्कुल ठीक होगा, वो आप लगा सकते हैं. ठीक है, एग्जाम में दूसरों का आंसर पूछ के अपना आंसर गलत मत करना. ठीक है, कई बार इस दूसरे का गलत होता है, हम दूसरे पे ज्यादा विश्वास कर लेते हैं, अपने आप को छोड़ देते हैं कि और अपना सही वाला गलत कर देते हैं. बिल्कुल बिल्कुल. सो यू आर गिवन एन इक्विलेटरल ट्राइंगल नाउ, इक्विलेटरल ट्राइंगल, और इसमें अब आपको ना रूट 3 की वैल्यू भी गिवन है. यू आर गिवन 3 सर्कल्स with 3 vertices as the centers of the circle. ये तो 7 जैसा है. हाँ बिल्कुल, उसमें आपके पास square given था, here we are given equilateral triangle. तो here also we have to find out the area of this shaded part. वही बात है, बाहर वाले का आपका कोई रोल नहीं है. So these are just to confuse you. So we are erasing this. ठीक है, अब आपके पास रहेगा सिर्फ इतना question. That means to find out the area of shaded part, what do we have to find out? Area of triangle minus area of quadrant. लेकिन इसमें 3 quadrant हैं बस, तो हम वो ऐसे नहीं बोल सकते. Quadrants नहीं हैं, quadrants नहीं हैं. Quadrants थोड़े ना कहेंगे, इनको square थोड़े ना. Quadrant is when we have 90-degree angle, right? Now you are given the area of this triangle, equilateral triangle, and we are not given the side of the triangle. ठीक है, कि हम उसको रेडियस ले सके इन सेक्टर्स की, सो वी आर नॉट गिवन दैट. बट यस वी आर गिवन द वैल्यू ऑफ रूट 3, एज दे आर सेइंग यूज दिस वैल्यू एज 1.73205. ठीक है, सो सबसे पहला तो आपका क्या काम है, दैट यू हैव टू फाइंड आउट द साइड ऑफ दिस ट्राइंगल. व्हाट इज द फॉर्मूला फॉर एरिया ऑफ इक्विलेटरल ट्राइंगल? √3/4a² √3/4a² कितनी आ जाएगी? मैम a की वैल्यू आ जाएगी 200 centimeter. बिल्कुल 200 centimeter. यस, तो आपके पास फाइनल जो वैल्यू आएगी दैट विल बी 200
200 centimeter. Now to find out the area of shaded region, we need to find out the area of these sectors. ठीक है, और इस sector का area आपके पास angle कितना है? 60 because 60 this degree. Is equilateral triangle. So 60 upon 360 pi. What is the radius? वो इसके half equal होगा. Yes. 100 centimeter. ये आपकी पूरी 200, so its half will be 100 centimeter. 60 pi r square. So आपने अब find out करने हैं area of sector और इसको आप कर दोगे. जो भी वैल्यू आएगी उसको आपने किस में से माइनस करना है, फिर एरिया ऑफ ट्रायंगल. एरिया ऑफ ट्रायंगल गिवन है, इसको दोबारा से कैलकुलेट नहीं करना. ठीक है, इसकी वैल्यू बता दो कितनी आई है. एंड दे आर सेइंग 157 1/3 पाई. यू हैव टू यूज 3.14. दैट मैम सेक्टर की वैल्यू आई है 157/3 आप माइनस करेंगे ट्राइंगल में से थ्री सेक्टर्स. ट्राइंगल आपके पास ये है 1732.5 माइनस 3 से मल्टीप्लाई कर दो. हाँ जी ठीक है, 3 से 3 कैंसिल, 3 से आपका 3 कैंसिल हो जाएगा, इसमें से इसे माइनस कर दो. मैम आंसर आ गया 1620.5 cm² सो ये आ गया आपका एरिया ऑफ शेडेड रीजन. चलिए लेट मी स्विच टू द नेक्स्ट क्वेश्चन. नेक्स्ट क्वेश्चन भी आपका इसी तरह से, दैट देयर इज अ स्क्वायर हैंडकरचीफ एंड ऑन दैट हैंडकरचीफ देयर आर सर्कल्स. 9 सर्कल्स आर देयर. यू हैव टू फाइंड आउट द रेडियस ऑफ दीज सर्कल्स. या तो रेडियस गिवन होगी या आपके पास गिवन होगा इस स्क्वायर का साइड. लेट मी सी क्या गिवन है. इस तरह से आपके पास टोटल 9 सर्कल्स. रेडियस है मैम 7 सेंटीमीटर. ओके, रेडियस ऑफ द सर्कल इज 7. रेडियस ऑफ द सर्कल्स इज 7 सेंटीमीटर. ये आपके पास 7 सेंटीमीटर है. एंड वी हैव टू फाइंड आउट द एरिया ऑफ द रिमेनिंग पोर्शन ऑफ द हैंडकरचीफ. इन डिजाइंस के अलावा द रिमेनिंग पार्ट वी हैव टू फाइंड आउट. ये आपने फाइंड आउट करना है. उसके लिए किस में से क्या माइनस करोगे जल्दी से बताओ. एरिया ऑफ स्क्वायर माइनस एरिया ऑफ सर्कल. यस, आप स्क्वायर में से 9 सर्कल्स माइनस कर देंगे. अब स्क्वायर का एरिया कैसे फाइंड आउट करोगे. साइड्स निकाल के. साइड्स निकाल के डायमीटर्स को 3 × 2 कर देंगे. यस यस. व्हाट विल बी द व्हाट विल बी द साइड बता दो जल्दी से. 42 दिस इज 7 42 स्क्वायर. हां जी ये 14 plus 14 so this is coming out to be 42 centimeters. So 42 is the side of the square. हाँ जी, तो आपके पास area of shaded part remaining part आ जाएगा area of square minus 9 times area of circle and the circles are pi, radius is 7, so 9 × pi × 7 square. Answer 378. इतनी quick. भाई 1764 तो उसकी वैल्यू आ जाएगी स्क्वायर के एरिया की. आपकी 1764 माइनस 1386 किसकी. सर्कल्स की मैम. सर्कल्स की 9 सर्कल्स की 6 एंड द आंसर विल कम आउट टू बी 378. Yes. So the area of the remaining square. Part of the handkerchief will be 378.
ठीक है, आ जाए 12th क्वेश्चन पे. चलो, नाउ द 12th क्वेश्चन इज, यू आर गिवन अ क्वाड्रेंट ओ ए सी बी. This is quadrant O, A, C, and this is B. And in this quadrant, this is of radius 3.5 centimeter. If OD is equal to 2 centimeter, find the area of the quadrant. OD, ye yahan par koi point hai D. This is 2 centimeter, and this one is 3.5 centimeter. And we have joined point B to D. Now we have to find out the area of the shaded region. बताओ दो क्वाड्रेंट्स के मैम एरिया ऑफ क्वाड्रेंट माइनस एरिया ऑफ ट्रायंगल. हां जी बिल्कुल, एरिया ऑफ क्वाड्रेंट माइनस एरिया ऑफ एरिया ऑफ ट्रायंगल. क्वाड्रेंट का एरिया थीटा अपॉन 1/4 पाई, रेडियस इज 3.5 स्क्वायर माइनस एरिया ऑफ ट्रायंगल. ट्रायंगल का कौन सा लगाना है? हाफ बेस इनटू हाइट. बेस इनटू हाइट, बेस इनटू हाइट. आर स्क्वायर sin थीटा तो नहीं लगाना. What is the base? Nein. What is the base? 3.5. And 3.5. the height is? 2. ठीक है, तो ये तो आपका 2 से 2 हो गया cancel. यहाँ से तो रह गया सिर्फ 3.5. Here you will have to find out. 22/7 ही use करनी. हाँ जी बोलो. मैम sector का formula लगा सकते हैं मैम? अगर क्वाड्रेंट निकाले मैम 90 डिग्री का एंगल बनाते हैं. हां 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 बिल्कुल. सबसे पहले बेटा आपको क्वेश्चन में है, कर सकते हो बिल्कुल अर्पित. इसका ना फर्स्ट पार्ट और सेकंड पार्ट जो अलग-अलग गिवन है, फर्स्ट ऑफ ऑल वी हैव टू फाइंड आउट द एरिया ऑफ क्वाड्रेंट एंड देन एरिया ऑफ द शेडेड रीजन. तो एक बार आपको क्वाड्रेंट का, चाहे आप यहां पे भी कर रहे हो ना, आंसर में उसको अलग से लिखना पड़ेगा कि आपका एरिया ऑफ क्वाड्रेंट इतना आया है. टू क्वेश्चंस आर देयर, सो टू आंसर्स मस्ट बी देयर इन योर एग्जाम. ठीक है, तो क्वाड्रेंट का आप पहले अलग से निकाल के फिर 3.5 उसमें से माइनस कर देना. 3.5 इनटू 3.5, पहले क्वाड्रेंट का एरिया बताओ कितना आएगा. 77/8. वेरी गुड. ये 77/8.8. यस मैम. 77/8. अच्छा, यही तो लिखा है. ठीक है जी, ठीक है. अच्छा, पॉइंट डेसिमल्स हटा के कैंसिल हुआ 3.5 से. यस मैम. और इसमें से आपने माइनस करना है 3.5, देन द टोटल एरिया विल बी 49/8. ओके, द एरिया ऑफ द रिमेनिंग पार्ट इज गोइंग टू बी 49/8 सेंटीमीटर स्क्वायर. ठीक है, ओके. नाउ अगला क्वेश्चन बहुत इजी, सारी इजी है वैसे तो, है ना मैम? इसे पॉइंट में नहीं करना. इस वैसे तो जरूरत नहीं है, बट आप करके भी रखोगे तो भी गलती तो नहीं है. यू आर गोइंग टू गेट एक्स्ट्रा पॉइंट, कटने भी नहीं है मार्क्स. अगर आप नहीं भी करते ना, देन ऑल्सो द मार्क्स विल नॉट बी डिडक्टेड. तो एग्जाम में अगर आप इसको एज इट इज भी छोड़ देते हो, आपके पास टाइम नहीं है, सो यू विल बी गेटिंग फुल मार्क्स. Now you have this figure. This is the shaded part. Angle is given to you that this angle is 30 degree. Also the radii are also given for both the sectors. मैंने क्वेश्चन स्किप कर दिया आपने. हम आपने पिछला क्वेश्चन छोड़ दिया. 13 क्वेश्चन स्किप किया. हाँ कर तो दिया. चलो एक बारी फिर पहले यही कर लो, या कर लो उसे भी कर लीजिए. कौन सा क्वेश्चन है? मैं पहले इसको यही कर लेते हैं. 13 करो, मैं 14 ही कर लेते हैं पहले. करो, वी हैव टू फाइंड आउट द एरिया ऑफ द शेडेड पार्ट. मैम पूरे में से मैम नीचे वाले को माइनस कर देंगे हम सेक्टर में से. बिल्कुल, एरिया ऑफ सेक्टर माइनस एरिया ऑफ सेक्टर, सेक्टर में से माइनस एरिया ऑफ बिगर सेक्टर माइनस एरिया ऑफ स्मॉलर सेक्टर. बिगर सेक्टर तो क्या, 30 इज द एंगल इन बोथ द केसेस. सो 30/360 पाई 21 स्क्वायर माइनस 30/360 पाई 7 स्क्वायर. ठीक है, तो आप इसमें से कॉमन निकाल के भी कर सकते हो, डायरेक्ट करना चाहो, डबल कैलकुलेशन करना चाहो आप वो भी कर सकते हो. 1/12, 22/7, और ये मैंने ले लिया कॉमन, 21 स्क्वायर 441 आ जाएगा, माइनस 7 स्क्वायर 49,
और इसका निकालेंगे मैम, इसका आंसर आ गया मैम 308 अपॉन 3 सेंटीमीटर स्क्वायर, 308 अपॉन 3 मैम पॉइंट में निकालना जरूरी है ना? नहीं कोई जरूरी नहीं है बेटा, एक बार पीछे से आंसर्स टैली करना, आई थिंक वहां पे सारे आपके आंसर्स जो हैं वो फ्रैक्शंस में ही गिवन है, फ्रैक्शन में गिवन है मैम, सो यू कैन लीव योर आंसर्स इन फ्रैक्शंस। ठीक है मैम, कुछ क्वेश्चंस हैं मैम जिसमें दे रखा है मैम करके, और कुछ क्वेश्चंस ऐसे हैं जिसमें नहीं कर रखा। देखो बेटा इस चैप्टर में जब आपके पास एनसीईआरटी में आंसर्स ऐसे गिवन है ना, तो एग्जाम टाइम में जब आपका आंसर होगा तो दोनों तरह एक्सेप्टेबल होगा। ठीक है, वहां पे हम टीचर्स बैठे होते हैं ये कहने के लिए कि एनसीईआरटी में अगर इस तरह से है तो आंसर बच्चों को पूरे मार्क्स पूरे मिलने चाहिए, अगर वो फ्रैक्शंस में भी दे रहे हैं तो। ठीक है, तो वहां पे कोई ऐसा हार्ड एंड फास्ट नहीं होता कि आपने फ्रैक्शन या डेसिमल में देना है, जरूरी है। ठीक है, सो नाउ 13th क्वेश्चन एक कर लेते हैं, लास्ट क्वेश्चन। यू आर गिवन अ क्वाड्रेटिक, व्हाट हैपेंड रौनक, क्या हो गया? We are given a quadrant again, O, P, B, Q. O, P, here we have a point B and this is Q. And inside this quadrant, we have O, A, 20. Ye aapke paas joined hai. This is 20 up to A. From O to A, we have 20 centimeter. Find the area of the shaded region. They are saying जो अंदर बना हुआ है ना आपका ओ ए बी सी, दिस इज अ स्क्वायर, ये स्क्वायर है, एंड नाउ कैसे निकालोगे एरिया जल्दी से बताओ? सेमी सर्कल के एरिया में से ए स्क्वायर का एरिया माइनस का, सेमी सर्कल, सॉरी ये क्वाड्रेंट, यस, सो वी हैव 1 अपॉन 4 पाई रेडियस नहीं है, माइनस एरिया ऑफ द स्क्वायर इज 20 स्क्वायर, सो नाउ आवर टास्क इज टू फाइंड आउट द रेडियस। मैम पहले रेडियस निकाल लेंगे मैम, ओबी ज्वाइन करके पाइथागोरस थ्योरम, अगर हम ट्रायंगल में पाइथागोरस थ्योरम लगा दें तो ओबी निकल आएगा हमारा। हां जी, इसको आपने इससे ज्वाइन कर दिया, 20√2 आ रही है मैम रेडियस, कितनी आ रही है? 20√2 20√2 है, रूट है आपका, सीधा फार्मूला भी होता है स्क्वायर के केस में, सो ये 20 ये 20, दिस इज द हाइपोटेन्यूज, सो यू विल फाइंड आउट द वैल्यू, यू विल गेट ओबी इज इक्वल टू 20√2। ठीक है, ये वैल्यू आपने यहाँ पे पुट करनी है, 1 अपॉन 4 22/7, रेडियस इज 20√2 एंड इट्स स्क्वायर माइनस 20 स्क्वायर, और इसकी आप वैल्यू निकाल लेंगे, यू विल गेट द आंसर जो क्वाड्रेंट है पाई 3.14 लेना है, पाई 3. ओके, पाई यू हैव टू यूज 3.14। बेटा इसमें जितने भी क्वेश्चंस आते हैं ना इस चैप्टर के, उसमें आपको पाई की वैल्यू 22/7 हो तो वो भी गिवन होती है, 3.14 लेनी हो तो वो भी गिवन होती है। ठीक है, आप अपनी एक्सरसाइज के स्टार्टिंग में देख सकते हो, जहां से एक्सरसाइज स्टार्ट होगी ना वहां पे लिखा हुआ होगा, यूज पाई इज इक्वल टू 22/7 अगर आपको मेंशन नहीं है क्वेश्चन में तो। सो एग्जाम में क्योंकि सिंगल क्वेश्चन आता है तो हर क्वेश्चन में मेंशन होके आएगी दैट व्हिच वैल्यू ऑफ पाई वी हैव टू यूज। क्वाड्रेंट का एरिया यहां से आपका कितना आया? 628 क्वाड्रेंट का एरिया आ रहा है आपका 628 माइनस 20 स्क्वायर इज 400, सो द आंसर ऑफ द शेडेड रीजन इज 228 सेंटीमीटर स्क्वायर, सो दिस इज द एरिया ऑफ शेडेड।